हेलो व्यूअर्स, आपका मेरे चैनल कुकिंग टाइम विद सुनीता में स्वागत है। आज मैं एक ऐसा ड्रिंक बनाने जा रही हूँ जिसे पीने से पुराना कफ या कोल्ड ठीक हो जाता है। आप इसे वैसे भी ले सकते हैं और बच्चों के लिए तो ये ड्रिंक बहुत ही अच्छा है। ये उनकी मेमोरी को शार्प करता है। तो आइए ड्रिंक बनाना शुरू करते हैं। ड्रिंक बनाने के लिए मैंने लिया है आधा कप बादाम, आधा कप खसखस, 1/4 कप तरबूज के मगज एंड 1/4 कप खरबूजे के मगज। आप चाहें तो कोई एक मगज भी ले सकते हैं, पर मैंने दोनों बराबर बराबर लिए हैं। अब इन्हें हम अलग अलग दरदरा पीसेंगे और फिर इन्हें मिक्स कर लेंगे। इन सभी चीज़ों को मैंने दरदरा पीस लिया है। आप चाहें तो इसे बारीक भी पीस सकते हैं, ये आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग है। तो यहाँ मैं 2 लोगों के लिए ड्रिंक बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने लिया है 2 कप दूध, 2 चम्मच देसी घी, 4 चम्मच चीनी, 2 चम्मच बेसन, 2 चम्मच धनिया पाउडर और 4 चम्मच ये ड्राई फ्रूट का मिक्स। आप चाहें तो इन चीज़ों को कम या ज़्यादा अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई गैस पर रखेंगे और इसमें देसी घी मेल्ट करने के लिए डाल देंगे। इस घी के मेल्ट होने का वेट करेंगे। घी मेल्ट हो चुका है। अब गैस के फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें 2 चम्मच बेसन ऐड करेंगे। अब लो फ्लेम पर ही बेसन को लगातार चलाते हुए भूनेंगे। बेसन अब अच्छे से भून चुका है। अब इसमें ड्राई फ्रूट का मिक्स डाल देंगे और 1 चम्मच धनिया पाउडर भी डाल देंगे। इसे भी थोड़ा सा भूनेंगे। जब धनिया की थोड़ी सी खुशबू आने लगे उतना ही भूनना है। धनिया की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें दूध ऐड कर देंगे। दूध को थोड़ा थोड़ा डालना है और साथ साथ मिक्सचर की गुठलियाँ तोड़ते जाना है। अगर आप दूध को एक ही बार में डाल देंगे तो इस मिक्सचर में गुठलियाँ बन जाएंगी और वो तोड़नी बड़ी मुश्किल होंगी। अब हमने थोड़ा सा दूध ऐड किया, थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाएंगे और लगातार चलाते जाएंगे, गुठलियाँ तोड़ते जाएंगे। अब हमने ये सारा दूध ऐड कर दिया है। अब हम चीनी भी ऐड कर देंगे और गैस का फ्लेम हाई पर कर देंगे और इस मिक्सचर को थोड़ा गाढ़ा होने तक पकाएंगे, जितना गाढ़ा आप पीना चाहते हैं। आप चाहें तो इसमें 1 कप में 1 पिंच के हिसाब से काली मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। इस मिक्सचर में अब अच्छे से उबाल आ चुका है और ये गाढ़ा भी हो गया है। अब ये सर्व करने के लिए रेडी है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे गरम गरम ही सर्व करेंगे। ये ड्रिंक अब सर्व करने के लिए रेडी है और इसे बहुत गरम गरम ही लेना चाहिए और थोड़ा थोड़ा सिप करके लेना चाहिए। इसे 2-3 दिन अगर आप लगातार लेंगे तो कितना भी पुराना कफ कोल्ड हो वो ठीक हो जाता है।